हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आई होप आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज का व्लॉग मैं उन लोगों के लिए लेके आई हूँ जिनके घर में छोटे बच्चे हैं और बदलते मौसम में बहुत जल्दी जल्दी बीमार पड़ जाते हैं, या फिर 1 या 1.5 साल के हो चुके हैं। कैल्शियम की कमी के कारण अच्छे से चल फिर नहीं पाते हैं। घर में बुजुर्ग हैं जो हमेशा सर्दी, जुकाम, खांसी, जोड़ों में दर्द, हड्डियों के कमज़ोर होने से परेशान रहते हैं, या फिर मेरे जैसे आलसी लोग जो खाने पीने में बहुत लापरवाही करते हैं। यंग जनरेशन को भी अपनी केयर करनी चाहिए। तो ऐसे में आप क्या करते हो? मार्केट जाते हो, कॉम्प्लान, हॉर्लिक्स, च्यवनप्राश, न जाने क्या क्या पाउडर लेकर आ जाते हो। आप इन सब को हटाइए। मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ड्राई फ्रूट का पाउडर। जब आप मार्केट से रेडीमेड पाउडर लेकर आती हो तो आपको खुद को भी पता होता है ये 100% प्योर नहीं होते हैं। अगर आप अपने बच्चे के लिए खुद से मेहनत करके ये सारी चीज़ें करोगे तो आपको संतुष्टि भी होगी और आपको ये भी पता होगा कि मैं जो इसको खिला रही हूँ तो ये सारी चीज़ें इसके हेल्थ के लिए सही हैं। छोटे बच्चों को और बढ़ते उम्र के साथ जो लोग होते हैं उनको कैल्शियम की कमी अक्सर हो जाती है। तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए? मखाने खाना शुरू कर देना चाहिए। मखाने आप भूनकर खा सकते हो। अगर आप भूनकर नहीं खा सकते हैं क्योंकि छोटे बच्चे हैं तो आप उसका पाउडर बनाइए, दूध में मिलाकर खिलाइए। दूध में अगर हम मखाने मिलाकर खिलाते हैं, खुद भी खाते हैं, तो ये कैल्शियम का सबसे अच्छा स्रोत होता है। तो आइए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ड्राई फ्रूट की रेसिपी। ड्राई फ्रूट का पाउडर बनाने के लिए मैंने लिया है 1 कप काजू, 1 कप मखाने, 1 कप बादाम, 1 कप खरबूजे के बीज। कढ़ाई मेरी गर्म हो चुकी है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ मखाना। इसको मैं ड्राई रोस्ट करूँगी बिना घी और तेल के इसको भूनूंगी। ये बहुत हल्के होते हैं और जल्दी भुन जाते हैं। इसको मैं अलग से भून रही हूँ। इसको मैं निकाल कर अलग बर्तन में रख लेती हूँ। फिर इसके बाद में 1 कप बादाम, 1 कप काजू और 1 कप खरबूजे के बीज एक साथ भून लूँगी। बहुत हल्की आंच में मैं इनको भून रही हूँ। तब तक भूनूंगी जब तक इनसे खुशबू ना आ जाए। जो ये सीड्स हैं आप इसको अलग ही भूनिए। अब मैं इसको थाली में निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। ये देखिए सारी चीज़ें मैंने अच्छे से भून ली हैं। अब मैं इसमें मखाना ऐड कर रही हूँ। सारे ड्राई फ्रूट में ऑयल होता है तो मखाना इस ऑयल को सोख लेगा। आप इसमें अखरोट मिला सकते हैं। अगर बड़ों के लिए बना रहे हैं तो मूंगफली मिला सकते हैं। छोटे बच्चों के लिए मूंगफली नहीं मिलानी चाहिए, उसको अवॉइड करना चाहिए। मेरे पास अभी अखरोट नहीं है इसलिए मैंने अखरोट स्किप कर दिया है। मेरे पास जो चीज़ें अवेलेबल होती हैं मैं उन्हीं से बना लेती हूँ। अब मैं इसका पाउडर बना लेती हूँ। अब मैं एक साथ इसको एक जार में डाल देती हूँ। इसका हमें पाउडर बहुत फाइन नहीं बनाना है। पाउडर ज़्यादा बारीक ना हो इसके लिए हमें बीच में एक बार इसको चेक भी कर लेना चाहिए। ये देखिए फाइबर से भरपूर बिना किसी मिलावट के बाजार से शुद्ध होममेड पाउडर बनकर तैयार हो गया है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसको छलनी से छान कर रख लीजिएगा। अब मैं इसको एयर टाइट डिब्बे में रख देती हूँ और इसको फ्रिज में रख दूँगी। ये आप 1 महीने तक स्टोर कर सकते हैं। 1 महीने तक आपका फ्रिज में अगर ये रहेगा तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो आप इसको एयर टाइट डिब्बे में रखिए और उसके बाद फ्रिज में स्टोर कर दीजिए। आराम से आपका 1 महीना चल जाता है। बड़े लोग इसको दूध के साथ सुबह शाम 1-1 चम्मच ले सकते हैं और अगर छोटे बच्चे हैं तो आप दिन भर में 1 चम्मच दूध के साथ आप उनको दे सकते हैं। अगर दूध के साथ नहीं बच्चे लेते हैं, छोटे हैं, तो आप उन्हें दलिया, हलवा इन चीज़ों के साथ खिला सकते हैं। ध्यान रहे कि बच्चा जब
7-8 महीने का हो गया हो, उसी के बाद आप ये ड्राई फ्रूट पाउडर खिलाइएगा। ये देखिए हमारा इम्यूनिटी बूस्टर बनकर तैयार हो गया है। अब आप खुद भी पीजिए, बच्चों को भी पिलाइए। आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए थैंक यू।